अब मैं इसको करता हूँ अनलॉक। ये इस तरह का साउंड आता है और हल्के से 2-3 बार इंडिकेटर ब्लिंक होते हैं, फिर बंद हो जाते हैं। अब मैं इसे लॉक करता हूँ, ऐसे लॉक हो जाती है। अब मैं फिर अनलॉक करता हूँ इसको और अंदर बैठ के आपको ये प्रोसेस दिखाता हूँ। मैं आ गया हूँ गाड़ी के अंदर, को ड्राइवर सीट पे मैं बैठा हुआ हूँ। ये है फिर से चाबी। चाबी के साथ आपको मैं लॉक भी दिखा देता हूँ। तो दोस्तों ये हमें बंद करनी है। ये देखिए इस तरह की आवाज़ आती है और 3-4 बार इंडिकेटर ब्लिंक होता है, तो ये इस तरह की आवाज़ करती है।